जी जन्म हेची से मरिबो मर्त्य मंडल रे जन मिले दिने अवश्य अछि मरण सर्वग्रासी काल प्रति निमिषरे करुछि आयु हरण सत आज्ञा जातस्य हि ध्रुव मृत्यु मर्त्य मंडल रे जिए जन्म हेची आ ना परा मरभूमि आमर लोक होउछन्ति तीनटा गोटे स्वर्ग लोक गोटे पाताल लोक आ गोटे मरलोक ये हला मरलोक एठी समस्ते मरिबे ए लोकटा हला मरिबा लोक ए लोकरे जिए रहंती से माने मरंती खाली मनुष्य नुह जेते जीव जंतु जेते सृष्टि हेइची सब गुडाकर विनाश निश्चित अछि परर किछि हित साधन करिके मरिबा ए गल्ला बेले जोटा कि आमो पई कामरे आसिबो कहीं टीका गोविंद चंद्र गोटे पद नाई आज्ञा आसला बेल रे एकारे कुमर तू गला बेले जीवु किंतु दक्षिण हस्त ने जे धर्म करिबु से पथ को सखारे कुमर आमे आसीचंती एका जीवा एका ज्ञानी भक्त वृंद ज्ञानी बापा माने डाहाण हातरे जो कर्मटा करिथिबे ना जो धर्म टिकक अर्जन करिथिबे ना जो पुण्य टिकक अर्जन करिथिबे जो भल काम टिकक जीवन रे करिथिबे बाटू को सखा सेई गोटिक हब कारण ये नश्वर संसार भितरे ये नश्वर आ भितरे केही भी स्थिर नुह सबु अस्थिर आमे देखुचंती सूर्य आमे देखुचंती चंद्रमा आमे देखुचंती आकाश आमे देखुचंती माटी आम देहरे अनुभव करुचंती पवन आमे पिउचंती पानी ये पंचभूत आम ये शरीरटा पांचटा भूतरे तयारी हेथिबो जदि एवं एहा जदि सत्य जेतेबेले मरिबा ना जो भूत जोठु आसीचंती सेइठु लीन होइजिबे आमर अस्तित्व कौन अछि कौन रहिबो आज्ञा पृथ्वीभूत पृथ्वी रे मिसिगला जलभूत जल रे मिसिगला पवन भूतटी पवन रे मिसिगला तेज भूतटी तेज रे मिसिगला सबु तो चली गला आकाश भूत आकाश को पळेला रहिला कि केही नाही केवल आम हृदय भितरे जो ये कथा कहूची जी देखुची जी चालुची ए गोटिक ही आत्मा बा से आत्माटी केवल अच्छी बोली सूक्ष्म रूप से आम शरीर भितर लोक मैंने कौन ये जीवंत जोबले मरीजा ये सूक्ष्म आत्मा टिकक जो बाहर की चली जापर पंचभूतर शरीर पंचभूतर लीन हो गला सरला कि ना कहीं लोक मैंने बुझीपार ना कि ना संसार भितर तेणु जिते पार्टी पर हित साधि मरे जे महीरे से ही एका सुपुरुष जी अन्यर हित साधन करे एवं अन्यर हित साधन करी करी जी निज जीवन को मध्य जलांजलि दे दिए ताकुई कहते ठीक पुरुष ताकुई कहते ठीक लोक ज्ञानी भक्त वृंद मु काहेकि कथा कहूँ गोटे सुंदर कथा आपण मानकु कहूँ अन्य पाई जी जीवन दिए ना ताठू बड़ी महान व्यक्ति ए संसार रे कहीं ना आमे तो आम निज पाई बचुचं कौन खाइब आज्ञा खाऊंटी निजपाई पिंधुंट निजपाई हाँ देखुंट निजपाई शुणुंट निजपाई सब तो निजपाई कितु अंपाई आम कि नपर ताल ये बड़ शरीर मूल्य कौन आज्ञा अंपाई किटा तो करूँ जोटा कि आपण को काल काल को साह हो कहीं कथा कहली गोटे सुंदर कथा आपण मानक कौच जड़े राजा थे देखंतु अन्य पई किमती जीवन दिया जाए जने राजा थिले तांको ना ब्रह्मदत्त ए राजांकर सबु भल गुण थिला सबु दृष्टि रु भल प्रजा पालन रे भल धार्मिक ज्ञान अछि सबुतिर भल देखिबा को भारी सुंदर बड वीर मध्य सबुतिर भल गोटे खराब गुण थिला ए राजांकर कौन बहुत मांस खाती आज्ञा ए राजा बहुत मांस केवल
मृग मांस ही खाती आउ किछि नुह आज्ञा घृतात वर्धते बीर्ज्य मांसात वर्धते मेद जिते शीघ्र पारुचंती आज्ञा चालीस वर्ष पार है तो मांस ठू दूरे आसतु जदि छाड़ी पार ना माछ टिके टिके खायंतु पछे चलिबो किंतु जिते शीघ्र पारुचंती मांस ठू दूरे आसतु कारण जे पर्यंत मांस ठू दूरे नाहंती आपण से पर्यंत आपणक हृदय रु अहंकार केबे भी जीवनी हाँ अहमिकाटा सेमति रहिबो एहा सत्य ब्रह्मदत्त नाटि ब्रह्म सुनिला बेलू केमिति लागे तांको नाटि केड़े सुंदर नाटि ब्रह्मदत्त किंतु सबु दिन मांस खाती शिकार प्रिय बहुत शिकार करती जितेबले शिकार को बाहर राज्य सारा लोक समस्त को डाकबे कह समस्ते मो सांगे आस कहीं ना कौटी हरिण बुलूब मु कौटी खोजिक शिकार करी तुम राज्य सारा लोक मो सांगे आस समस्ते जा जंगल को तुम्हें जाकि जंगल चारिपटर जंगल रू तुम घौड़ी आणव जो हरिण गुड़ाक आग देखे मुझे सर मारि शिकार करदेवि सब घोड़ी आण राज्य सारा लोक कौन करेंगे राजा आदेश ना काटिपर समस्ते जाती समस्ते जा हरिण घोड़ा घोड़े कि हरिण मान को गोटे जगह को नहीं आसला राजा से सर मारती गोटे जगार लुचिक राजा बसवे से सर मारे गोटाए जोड़ाए हरिण मल्ले धरिकी आईले प्रतिदिन दिन यमि चल रहा फल राज्य लोक कई कहते नहीं किसी कहीं आज्ञा बड़ लोक को उत्तर नाई ना स्वर्ग को निशुणी ना कथार कहती बड़ लोकंर परिहास रोष जगते बुझे किए धराई दिंती केवे लड्डू केवे दिंती सीरे लाठीए बड़ लोकंर परिहास रोष किए बुझे आज्ञा केतबले रोष करती रागे केतबले परिहास करेंगे किए कह केतबले हाथ में लड्डूटे धरईदे केत मुंड को ढोकिन बाहर पकईबे कौन अच्छी आज्ञा तेणु ये प्रजा मैंने कहीं किसी कहीपारती समस्ते खाली राजा आदेश को अपेक्षा करतीदिन जाती कौटी गोड़ हाथ छिंडे किए कौटी पड़े सब घोड़े व्यस्त रहती निज घर कामधंदा करती सबू प्रजा मैंने दिने चिंता कले ना एमती तो दिन है आ उपाय कि ना आम राजा को कहवाक पड़ो सबू प्रजा मैंने मेली ही राजा को जा कहले कह महाराज गोटे कथा ना कौन आपण प्रत्येक दिन जाऊँच शिकार करने आम भी जाऊँ आपण सांगे ना हाँ तुम्हें जा हरिण मान को घोड़े कि आने मुझ शिकार करा तुम्हें नगले कौन मुझे शिकार करपारती तुम्हें जाऊ बोली मुझे शिकार करुच्छी तो प्रजा मैंने कहले आज्ञा आमर आपत्ति ना से कि आम गोटे कथा कहतलु जदि आपण मन को पाता कौन कौना कौन से कथा ना कथाटी हूँ कौन कि मणिमा आपणकर राजप्रसाद पछपटे गोटे बड़ उद्यान अच्छी ना हाँ विराट एरिया पड़ी ना हाँ आम हरिण मान को एका थरके घोड़े कि नहीं आसतु समस्त को आद्यान भितर पूरे दिंतु आपण जो दिन इच्छा करेंगे गोटे हरिण को आप उद्यान मारे तांस खाइले असुविधा कौन हाँ राजा मन को कथाटा पाइला कौन आज्ञा ये हरिण मान को सब घोड़े कि आणले निरीह जीव को राजा केमती बद्ध कर सबू हरिण मान को घोड़े कि आणवे आणिक उद्यान भितर पूरेबे प्रजा मैंने सब कहले राजा मन कथाटा पाइला राजा कहली ये तो भल कथ मुझे जंगल भितर को दौड़ी जी हरिण मान को एका थे आणिक मो उद्यान जोटा अच्छी राजमहल पछपटे विराट एरिया पड़ी ना आउ कई हरिण भी बाहर को बाहरी पारे नहीं चारिपटर तो तार जा दिखाई तारी भितर रही मोर प्रत्येक दिन सका जी गोटे हरिण को सर मारि आोसे हम मुझी भल है भल बुद्धिटे कही लोक मैंने द्वारा आराम पाइले आति जंगल को जीवाक पड़लानी हाँ समस्ते गोटे दिन राज्य सर कि लोक बाहरी जाकि सबू हरिण मान को चारिपटू छेका छेक कर गोड़े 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 आणिक राज उद्यान भितर पूरेदे सब देदेले गेट पकईदे ता भीतर हरिण रहिले सब हरिण सह सह हरिण रहिले ता भीतर देखंतु ता परे किंतु ये हरिण मानंक भीतर हरिणंकर गोटे दलपति थिला हरिण मानंकर दलर पति जिए सी भी अच्छी तारी भीतर ये दलपति जिए ये एते धार्मिक ये हरिण मानंकर दलपति कहिबो भगवानकर अवतार एते धार्मिक ये दलपतिर रूपटी सेमती देखा पूरा सुनार रंग ये दलपति
अति सुंदर देखापी ताकू जी चाहदब सी घड़ीए चाहब एत सुंदर देखापी ये हरिणटी दलपति जी जत राजा नजर से दलपति पड़ा उद्यान भितर राजा देखुं सब हरिण मान को उद्यान भितर जो दलपति नजर से पड़ा पाखक गले दलपति दौड़ानी ठिया है पाखक गले आज्ञा मु जो समय कथा कौच से समय पशुपक्षी भाषा मनीष मैंने बुझीपे से राजा गले दलपति पाकू देहरे टे हाथ मारे सुंदर देहटे चिकण देह राजा कहले अरे बाह तमें कौन दलपति हरिणटी कहला हाँ मणिमा मु हरिण दलर दलपति राजा ये कहले जाओ मु तुमको अभय देली केबे भी ए जीवन रे मु केबे भी तुमको मारिबी नाही कारण तुम सुंदर रूप मत खुशी करी मु तुमको केबे भी मारिबी नाही मु तुमको अभय देली दलपति खुशी हेले हौ आज्ञा आपण को इच्छा प्रत्येक दिन राजा आसती उद्यान बसती सरटीए मारती गोटे हरिण मरवा सांगे सांगे आउ पाखे जो हरिण था सब खंडिया खबरा हूँ गोटे सरटा कौटी बाजब किए कहीपर जन को लक्ष्य कर मारू मारू आउ दिज सर बाजे तेनाली खंडिया खबरा बहुत हरिण खंडिया खबरा हूँ बहुत कष्ट समस्ते जाने दलपति पाखे कहले आम कम करूँ बहुत कष्ट आम एटी दलपति कहले ठीक अच्छे मुझे गोटे बाट करुच्ची ये तो प्रत्येक दिन हरिण मंस दरकार ना राजा गले दलपति जाजा पाखे पहुँचले महाराज कहले हाँ भारी भल पाँच महाराज ये दलपति की तार रूप देखिकी हाँ दलपति कह आज्ञा गोटे छोट कथा कह मानवे कह कह आप प्रत्येक दिन सर मारे सर जा जोड़िए तीनोटी हरिण दिहरे बाजुच ताको देह खंडिया होउची सेमाने कष्ट पाउचंती गोटे जोड़े मरी जाउचंती आपणकर तो डेली हरिण मांस दरकार ना ना हाँ आम तो शह शह हरिण अच्छु तेणु गोटे कम करतु आपण आउ उद्यान को जीवा दरकार नहीं आपण आउ सर मारिबा दरकार नहीं मु दलपति आपण को कथा दउची प्रत्येक दिन मु गोटे हरिण पठेबी आपण ताकु मारिबे एवं तारी मांस खाइबे आ द्वारा आउ कई हरिण खंडिया खबर है राजा मन कथा पाइला राजा कहले हाँ ये बढ़िया कथा प्रथम जंगल को जवाक पड़ूला राज्य लोक बंद करदे एवं एठू सर मार पड़ूला आपको भी दल दलपति बंद करदे ये तो बढ़िया कथा से हैला प्रत्येक दिन गोटे हरिण जीव जोटा बद्ध काठ से काठे जा बेक देख देखु कड़े निरीह जीव हरिण ए बद्ध काठरे एमती बेक को लेकिन थोब कहीं आगु कथाई ना दलपति कथा दलपति कहते जीव तुम जहाँ को पठा हो दिन सी जा बेक देख गोटे चोट मारे हणा हम तांस आोसई कराब खिया हम राजा खाइबे देख कड़े कष्टदायक जिनस एटा किंतु प्रत्येक दिन गोटे लेखा हरिण जीवन जाए से दिन दलपति ठिया हेची हठात ता कान रे कांदणा सुबिला हरिण मानक भितर गोटे हरिण बोधे कांदुची दलपति खोजी खोजी गले किए कांदुची दलपति ना देखिले गोटे गर्भवती हरिणी आहा पेटरे तार पिला आज से हरिणी रो पाली पड़ी हरिणी जीव आज बद्ध काठरे मुंड दब आज मरिब जो दलपति को देखला आहुरी जोर कांदा दलपति कहले कांदुच कहीं आज्ञा आज मो पाली पड़ी मोर मना ना जीवाई मुझी कितु मुझे बद्ध काठरे बेक देखाए मु तो मरबि मो मरवा सांगे सांगे मो पेटर थी पाटा भी मरीज जोड़िए जोड़िए जीवन नष्ट मणिमा से कह आज दिनटा मो बदल आउ का पठे दिंतु मो पाटी जन्म ही सारे मुझे निजे ठिया ही दलपति कहले अच्छा हौ मु चिंता करूँ कौन गोटे करवा तुम निश्चिंत रुह किसी हबनी तुम निश्चिंत रुह यही दलपति चिंता कले मु करी कौन क्या पठेबी धरतु
আজি আসন্তা কালি যাহাকু পঠাইবাকু থিব তাকু কইবি তু আজি যা মানে তার গোটে দিন আয়ুষ অছি মু তা পাখরু গোটে দিন আয়ুষ ছড়াই আনিবি এটা ঠিক কাম নুহ দলপতি চিন্তা কলে মু কোন কলে ঠিক হব কোন করিবি এইয়া ভাবি ভাবি শেষরে নিষ্পত্তি নেলে কোন করিবি দেখুন তো আজ্ঞা নিজে দলপতি চালিলে যেউঠি বদ্ধ কাঠ সেই কাঠরে যাইকি এমতি বেক দেইকি শুই রহিলে দেখন্তু যে হানিবা লোক তাকু তো রাজা আদেশ দেইচন্তি না দলপতিঙ্কু কেবে বি হাত মারিবনি এ সোনা রঙ্গর মৃগ তাকু কেবে বি হাত মারিবনি আউ সেদিন যেতবেলে মারিবা লোক আসিকি অনেই দেলা সেই সোনা রঙ্গর হরিণ দলপতি নিজে আসিকি বেক দেইচন্তি ই আউ হানিব কোন ইয়ে দৌড়িলা রাজাঙ্ক পাখকু মণিমা মণিমা রাজা কহিলে কো হলা কহিল আজ্ঞা আজি বদ্ধ কাঠের মু দেখিলি সেই দলপতি যাহাকু আপন মনা করতেলা হানিবা পাই সে নিজে আসিকি বেক দেইচন্তি রাজা আশ্চর্য হই গলে আরে মু তো তাকু অভয় দেইথিলি তাকু মু কেবে মারিবিনি বলি সে কোন আসি বেক দেইছি চালু দেখিবা রাজা আসিলে দেখিলে সতকু সত বদ্ধ কাঠ যৌ কাঠরে সবু হরিণ মানে বেক দিয়ন্তি হণা হুঁন্তি সেই কাঠরে দলপতি নিজে বেক দেইছন্তি রাজা পচারিলে তমু কি কইলা এটি বেক দবাকু দলপতি কইলে আজ্ঞা গর্ভবতী হরিণীটা পেটরে পিলা আজি তার পাড়ি সে কান্দিলা গোটে জীবন বদলরে দুইটা জীবন নষ্ট হইযিব মু সহি পারিলিনি মণিমা সেইথিপাই নিজে চালি আসিলি বেক দেইদেলি তো রাজা কইলে তুমি তো আউ কাহাকু পঠাই পারিথান্ত তুমি নিজে কাই আসিল কহ নাই মণিমা আউ কাহাকু কেমতি পঠাইবি যাহার গোটিয়ে দিন আয়ুষ অছি তাকু কাহিকি তা পূর্বরু মু মারিদেবি নাই তেণুকরি মু নিজে পছকে মরিবি আউ কাহাকু পঠাইবিনি আপন কিছু চিন্তা করন্তুনি মতে মারি দিয়ন্তু মাংস খাঁন্তু কিছু অসুবিধা নাই রাজা কইলে নাই যাও মু তোমাকে কথা দেলি সে গর্ভবতী হরিণী আউ তমে তম দুই জনকু মু কেবে বি মারিবিনি কথা দেলি যাও দলপতি কইলে আম দুই জনকু ছাড় দেলে আউ সবু হরিণ সেমানে কোন অপরাধ করথিলে সেমানে কালি মো নারে কইবে দলপতি বলি নিজ কথা বুঝিলা সে গর্ভ গর্ভিণী হরিণী কথা বুঝিলা কিন্তু আম কথা বুঝিলানি রাজা টিকে চিন্তা কলে কলে বাস্তবরে দলপতি হব তো তম ভলি হব রাজা চিন্তা কলে যাও মু অভয় দেলি যেতিকি হরিণ অছ মু তমুকু সমস্তকু মুক্ত করদেলি যাও কাহাকু মারিবিনি কলে আজ্ঞা কাহাকু সিনা মারিবেনি আমু যেতিকি হরিণ জঙ্গল ভিতরে অন্য পশু মানে সম্বর অছি ঠেকুয়া অছি খচর অছি অন্য বারা অছি অন্য মাংস দৌথুবা জীব অছন্তি না সেমানকু তো আপন নষ্ট করিবে রাজা পুন টিকে চিন্তা কলে কলে যাও কথা দেলি তমুকু আজি থারু মু মাংস খাইবি নাহি কি কাহাকু বদ্ধ করিবি নাহি দলপতি খুশিরে নাচি উঠিলে রাজাঙ্ক পাদকু টিকে চাটি দইলে ডাকিলে মণিমা আঙ্কুই কন্তি ন্যায়বন্ত আঙ্কুই কন্তি রাজা আজ্ঞা পর পাই যিয়ে নিজ জীবন দেবাকু প্রস্তুত হুয়ে তাকু দেখিলে সমস্তঙ্কর মধ্যে মতি ভ্রম হয়ে যাই থাকে যেমিতি এতে বড় মাংসাশী রাজা পরিবর্তন হয়ে গলে এই দলপতি হরিণকু দেখি এবং তা কথা শুনি বাস্তব কথা আজ্ঞা পরর হিত করন্তু না নিজের মঙ্গল হব নিশ্চিত হব।